कामयाबी आखिर है क्या क्या ये बहुत सारा पैसा है शोहरत या आजकल के दौर में सोशल मीडिया पर लाखों फॉलोअर्स ये एक बहुत बड़ा सवाल है खास तौर पर आज की बेयकीनी से भरी दुनिया में बिल्कुल और इसी एक ठोस काबिल एतमाद रहनुमाई की तलाश में आज हम कुरान का दरवाजा खटखटा रहे हैं और क्या ही खूबसूरत दरवाजा है आज हमारी गुफ्तु का मरकज है सूरत-ul-बकरा की इब्तदाई सात आयत जी ये वो आयत हैं जो सिर्फ एक किताब का आगाज नहीं बल्कि इंसानी नफ्सियात के दो बुनियादी रास्तों का एक नक्शा पेश करती हैं यकीन का रास्ता और इनकार का रास्ता सही तो हम मुस्तनद तफासिर की रोशनी में ये समझने की कोशिश करेंगे कि ये आयत शुरू में ही इंसानों को किन बड़े ग्रोहों में तकसीम करती है और कामयाबी और नाकामी की नफसियात की बुनियाद क्या बताती है और ये भी बहुत दिलचस्प है की सूरतुल्बकर सूरत, सूरत के फौरन बाद आती है। अच्छा जी सूरतुल्फात एक दुआ है यह अल मुस्तकीम हमें सीधा रास्ता दिखा बिल्कुल तो दरखास्त की वाह और इस हिदायत नामे की इब्तदा होती है अलिफ लाम नीम से ये हरूफ मुकत्ता जी जब भी मैंने पढ़ता हूँ मुझे ऐसा लगता है कि ये इंसानी अक्ल और अना के लिए एक एक रीसेट बटन है। क्या मतलब? मतलब ये कि जो कुछ भी तुम जानने जा रहे हो उसकी शुरुआत इस एतराफ़ से करो कि तुम्हारा इल्म महदूद है। बहुत गहरी बात की आपने इन हुरूफ का पहला सबक ही आज़जी है कि इनका हतमी इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है सही लेकिन उलमा ने इनकी हिकमतों पर जरूर गौर किया है एक नुकता ये भी है की ये कुरान के मुआजा होने की एक खामोश दलील है ये एक दिलचस्प चैलेंज है मतलब अरब अपनी जबान की फसाहत पर बहुत फख़्र करते थे बिल्कुल तो गोया अल्लाह ने तहजी को सामने रखकर चैलेंज किया कि लो ये कुरान लाम मीम से बना है जो तुम करते हो। अगर तुम इसे इंसानी कलाम समझते हो तो इस जैसा बनाकर दिखा दो जी और ये चैलेंज आज तक कायम है ये इस बात का ऐलान है की इस किताब का माखज इंसानी सलाहियत ऐसी बहुत बाला है तो गोया इल्म की दुनिया में कदम रखने से पहले अपनी हदूद का ये एहसास इसी आजजी के साथ अगली आयत एक ऐसा दावा करती है जो कायनात में कोई और किताब नहीं कर सकती जालिकल किताबू ला रई बफ़ी ये वो किताब है जिसमें किसी शक की कोई गुंजाइश नहीं लेकिन यहाँ जालिका यानी वो का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है किताब तो हमारे सामने है फिर ये दूर का इशारा क्यों आपने इसके नफसियाती असर को बिल्कुल ठीक पकड़ा है यहाँ जालिका का इस्तेमाल इस किताब की अज़मत इसकी शान को जाहिर करने के लिए है अच्छा गोया ये इतनी बुलंद पाया है कि इसका ताल्लुक जमीन से नहीं आसमान से है और फिर फरमाया ला रई फी। जिसमें कोई शक नहीं जी लेकिन अरबी में रैब सिर्फ इलमी शक नहीं है ये वो बेचैन कर देने वाला शक है जो इंसान को मफलूज कर देता है यानी एक किस्म की एग्जिस्टेंशियल एंजाइटी बिल्कुल आज की जुबान में हम इसे एनालिसिस कह सकते हैं तो ये दावा सिर्फ ये नहीं कि किताब में तजाद नहीं बल्कि ये भी है कि ये किताब खुद शक की बीमारी का इलाज है और ये यकीन फ्राहम करने का वादा करती है लेकिन फिर फौरन ही एक शर्त लगा दी जाती है हुदन हिदायत है मुत्तकीन के लिए यही बात अगर ये तमाम इंसानियत के लिए है तो फिर इससे फायदा उठाने के लिए ये शर्त क्यों ये एक महदूदियत नहीं ये एक बहुत अहम सवाल है और इसका जवाब हिदायत के उसूल को समझने में है कुरान की मिसाल बारिश की तरह है बारिश की तरह जी बारिश जब बरसती है तो वो हर तरह की जमीन पर बरसती है जरखेज़ भी बंजर भी लेकिन फायदा कौन सी जमीन उठाती है, है जरखेज़ जमीन जिसमें पानी जज्ब करने की सलाहियत हो बिल्कुल हिदायत भी इसी तरह सब के लिए दस्तियाब है लेकिन इसे जज्ब वही दिल करता है जिसमें तकवा हो यानी हक को जानने और मानने की सच्ची तलब हो तो हिदायत एक बीज है और तकवा जरखेज़ जमीन क्या खूबसूरत तशबी है जी ये जिम्मेदारी खुद इंसान पर है कि वो अपने दिल की जमीन को तैयार करे अच्छा तो फिर ये मुतकीन हैं कौन कुरान इनकी अमली शनाख्त क्या बताता है अगली आयत में इनकी पांच आदत का जिक्र है एक तरह से ये कामयाब लोगों का डीएनए है एक चेकलिस्ट। कह सकते हैं पहली आदत है बिल गैब जो गैब पर ईमान लाते हैं आज की डेटा और सबूत पर मबनी दुनिया में ये तो सबसे इनकलाबी तस्वर लगता है और यही बुनियाद है गैब वो हकीकतें हैं जो हमारी पांच हवास की पहुंच से बाहर हैं, अल्लाह फरिश्ते वही आखिरत साइंस सिर्फ उसे मानती है जिसे नाप या तोल सकें। ईमान बिल गैब इस मादी दायरे से बाहर देखने की सलाहियत है ये अंधा ईमान नहीं बल्कि वही पर एक आला सतह का एतमाद है मतलब ये कहना कि सबसे बड़ी हकीकतें हमारी लैब रिपोर्ट से मावरा हैं ये तो पूरे मादा परस्ताना वर्ल्ड व्यू को चैलेंज करता है बिल्कुल यह आपके वर्ल्ड व्यू को एक नई जहद देता है अब दूसरी और तीसरी आदत पर आते हैं जो इस ईमान को अमली शक्ल देती हैं यानी वो, वो नमाज कायम करते हैं और जो रिस्क हमने उन्हें दिया है उसमें से खर्च करते हैं यहाँ दो बहुत अहम अल्फाज हैं एक तो नमाज पढ़ना नहीं कायम करना जी और दूसरा हमारे दिए हुए रिस्क में से इस इकामत में क्या गहराई है इकामत का मतलब है किसी चीज को सीधा खड़ा करना यानी नमाज को अपनी जिंदगी का मरकजी सुतून बनाना उसे सिर्फ एक रस्म की तरह अदा नहीं करना बल्कि उसके तमाम आदाब के साथ यानी दिल की पूरी आमादगी के साथ जी और सतह पर भी नमाज के निजाम को जिंदा रखना और जहाँ तक खर्च करने की बात है वह जुमला तो पूरी जहनीत बदल देता है कैसे ये कहता है कि तुम्हारा वक्त तुम्हारी सलाहियत तुम्हारा इल्म ये सब तुम्हारी जती मिल्कियत नहीं जिसे तुम जखीरा करो आपने इसकी रूह को पकड़ लिया ये तस्वुर मिल्कित के बजाय अमानत का है ट्रस्टीशिप बिल्कुल जब इंसान समझता है कि ये सब अल्लाह की अमानत है तो खर्च करते हुए तकबर नहीं आता और ना देने पर बुखल महसूस नहीं होता ये कामयाबी का एक बिल्कुल मुख्तलिफ मॉडल है जो जमा करने पर नहीं तकसीम करने पर मबनी है तो अल्लाह से ताल्लुक यानी नमाज और मखलूक ऐसी ताल्लुक यानी इनफाक जी उसके बाद चौथी और पांचवी सिफत आती है जी चौथी ये कि वो आप पर और आपसे पहले नाजिल की गई तमाम किताबों पर ईमान लाते हैं इसकी क्या अहमियत है ये इंसान को मजहबी तंग नजरी से निकालती है ये इस बात का एतराफ़ है कि हिदायत का सरचश्मा एक ही है ये दूसरे अंबिया और उनकी तालीमत के लिए दिल में इज्जत पैदा करती है और आखिरी सिफतन आखिरत पर वो यकीन रखते हैं यहाँ ईमान से भी एक कदम आगे यकीन का लफ्ज है इन दोनों में क्या फर्क है ये बहुत लतीफ नुकता है ईमान का मतलब है मानना जबकि यकीन इल्म की वो पुख्ता सतह है जहाँ शक की कोई गुंजाइश न रहे और वो इल्म आपके हर फैसले में नजर आए कोई मिसाल जैसे हम सबको इल्म है कि सिगरेट नोशी मुजिर है लेकिन बहुत से लोग फिर भी पीते हैं लेकिन जिस डॉक्टर को कैंसर के मरीजों का इलाज करके यकीन हो जाता है कि उसका अंजाम क्या है वो शायद कभी सिगरेट को हाथ ना लगाए सही तो आख़िरत का ऐसा यकीन मतलूब है जो इंसान की तरजीहत ही बदल दे जी तो उन पाँच आदात को अपनाने वाले ही उलाय का अला हदम में रब्ब हिम व उलायक मुफ्लिहून है वही हिदायत पर हैं और वही हकीक़ी कामयाब हैं। जी और फ़लाह का कुरानी तसव्वर सिर्फ़ दुनियावी कामयाबी से कहीं ज़्यादा वसी है ये दुनिया और आख़रत दोनों की भलाई और सुकून का नाम है तो ये तो हुआ कामयाबी का रास्ता लेकिन कुरान फौरन ही इस रास्ते से उतरने वालों का भी जिक्र करता है जी दूसरे गिरोह का इन कि जिन लोगों ने कुफ्र किया उनके लिए बराबर है आप उन्हें डराएं या ना डराएं वो ईमान नहीं लाएंगे ये बात थोड़ी परेशान कौन लगती है यहां रवैये की नफ्सियात को समझना बहुत जरूरी है आयत में अल्लजीना कफ़रू से मुराद वो लोग नहीं जो लामी की वजह से इनकार कर रहे हैं तो फिर कौन इससे मुराद वो लोग हैं जिन्होंने सच को पहचानने के बावजूद किसी जिद तकब्बुर या अपने जाती मफाद की वजह से उसे जान बूझ कर झुटलाया अच्छा जब इंसान बार बार हक से मुंह मोड़ता है तो वो एक ऐसे नफ्सियाती मकाम पर पहुंच जाता है जहां नसीहत उस पर असर करना छोड़ देती है ये तो बहुत कुछ वैसा ही है जिसे आज की नफसियात में कॉन्फर्मेशन कहते हैं बिल्कुल वही मालूम कबूल करते हैं जो हमारे पहले से मौजूद अकायद को सपोर्ट करें आपने बिल्कुल सही سمت में सोचा है ये इलमी जिद की انتہا है इंसान अपने इर्द गिर्द एक फिक्री एक चैम्बर बना लेता है और इसी कैफियत के नतीजे में वो आयत आती है जो अक्सर लोगों को उलझन में डाल देती है खतम ने उनके दिलों और कानों पर मोहर लगा दी है और उनकी आंखों पर पर्दा है और यही वो नुकता है जो बहुत परेशान करता है ऐसा लगता है जैसे खुदा जबरदस्ती किसी को गुमराह कर रहा है ये मोहर लगने का तस्वुर आखिर है क्या ये सवाल बहुत अहम है और अक्सर लोग यहाँ गलत फहमी का शिकार होते हैं देखें ये अल्लाह का कोई जबरी फैसला नहीं है तो फिर इसे आप एक कुदरती नतीजे के तौर पर समझें एक मिसाल से बात शायद ज्यादा वाजे हो जी जरूर फर्ज करें कोई शख्स जान अपनी आंखों पर पट्टी बांध ले और एक अंधेरे कमरे में बैठ जाए सालों तक बिल्कुल तो जब वो बाहर आएगा तो क्या होगा उसकी आंखें वो रोशनी बर्दाश्त ही नहीं कर पाएंगी शायद देखने की सलाहियत ही खत्म हो जाए तो कसूर किसका है रोशनी का नहीं जाहिर है उस शख्स के अपने अमल का बस यही वो नुकता है कुरान इसी कैफियत को दिल पर महर लगना कहता है, जो शख्स बार बार सच सुनकर कान बंद कर ले दलाइल देखकर दिल पर ताला लगा ले तो आहिस्ता आहिस्ता उसके दिल की हक को कबूल करने की सलाहियत ही खत्म हो जाती है यानी ये एक किस्म का एट्रोफी है। बेहतरीन लफ्ज इस्तेमाल किया आपने ये कोई जबरी सजा नहीं बल्कि इस्तेमाल न करने की वजह से सलाहियत का जाया हो जाना है तो ये सजा अल्लाह की तरफ से नहीं बल्कि उसके बनाए हुए कानून का नतीजा है जिसे इंसान खुद अपने ऊपर लागू करता है जी ये तो बहुत बड़ी वार्निंग है जी तो इस सारी गुफ्तगू को अगर हम समेटें तो हमारे सुनने वालों के लिए तीन बड़े सबक क्या हो सकते हैं मेरे ख्याल में पहला और सबसे अहम सबक नियत और खुले जहन की अहमियत है कुरान को उस नियत से पढ़ा जाए कि मुझे हिदायत चाहिए ना कि खामियां निकालने की नियत से सही दूसरा नुक्ता मेरे ख्याल में मुतकीन की इन पांच आदात का अमली जायजा है एक सेल्फ असेसमेंट टूल के तौर पर बिल्कुल हम सबको ये चेकलिस्ट लेकर अपनी जिंदगी को देखना चाहिए कि गैब पर हमारा एतमाद कैसा है हमारी नमाज हमें अंदर से बदल रही है या सिर्फ एक रस्म है जी और तीसरा सबक है फिक्री जमूद से गुरेज यानी यानी जब भी कोई हक बात सामने आए चाहे वो हमारे नजरियात के खिलाफ ही क्यों न हो उसे अना का मसला ना बनाया जाए क्योंकि यही जिद वो पहला कदम है जो इंसान को उस रास्ते पर डाल देता है जहां दिलों पर मोहरे लग जाती हैं अल्लाह हमें समझने और अमल करने की तोफीक दे ये तो सिर्फ दो ग्रोहों का जिक्र था लेकिन इनसे भी ज्यादा पेचीदा एक तीसरा ग्रोह है यानी मुनाफिक इनकी नफसियात पर हम अपनी अगली गुफ्तगु में बात करेंगे इनशाला इनशाला और आखिर में वालों के लिए बस एक एक सोच जी हमने आज बात की कि और से जोड़ा। सही। तो आज के जदीद दौर में जहाँ अलग्रिथम हमारी न्यूज फीड को कंट्रोल करते हैं जहाँ हमें सिर्फ वही कुछ दिखाया जाता है जो हम पहले से मानते हैं तो क्या ये टेक्नोलॉजी अनजाने में हमारे दिलो दिमाग पर गफलत के वही पर्दे नहीं डाल रही ये ये तो बहुत गहरा सवाल है कि क्या हमारे एल्गोरिथम्स हमारे दिलों पर मोहर लगाने का जरिया बन रहे हैं इस पर सोचने की जरूरत है